Now we go for the cervical spine. So when I'm palpating cervical spine, जो फाइंडिंग्स हमें मिल रही हैं उनकी जो मांसपेशियाँ हैं वो काफ़ी टाइटनेस में, सो गलत पोस्चर में बैठने की वजह से लॉन्ग सिटिंग, और मैम का जो वर्क है वो लैपटॉप पे ज़्यादा होता है, इसकी वजह से हाइपोटेक पोस्चर इन्होंने डेवलप किया है और फॉरवर्ड हेड पोस्चर।